बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर्बल रेमेडीज़ में नाज़रीन आज हम जो बात करेंगे वो है खांसी के हवाले से। अगर किसी शख्स को बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है और उसका फौरी तौर पर आप हल करना चाहते हैं कि खांसी रुक जाए और वो पानी पीने से भी खांसी नहीं रुक रही है और लगातार एक पेशेंट जो है वो खांसी कर रहा है, तो उसके लिए आपके पास घर में 3 चीज़ें होनी चाहिए। एक तो ये है कि शहद, वो आप अपने पास घर में हर वक्त रखें और इसके साथ काली मिर्चें वैसे भी हर वक्त घर में होती हैं। और तीसरी चीज़ है अदरक। इन तीनों चीज़ों को मिक्स कुछ इस तरीके से करना है कि थोड़ा सा शहद लेंगे एक कटोरी में, अगर गिलास यूज़ करते हैं तो वो हाफ से थोड़ा सा कम गिलास में शहद डालेंगे और उसमें 3 से 4 चुटकी के बराबर जो पीसी हुई काली मिर्च है हम वो शामिल करते हैं। और इसके साथ जो अदरक है, अदरक का एक छोटा स्लाइस, एक छोटे पीस को लेकर उसके मुख्तलिफ छोटे स्लाइसेस आपने कर लेने हैं, बारीक काट लेना है और काटने के बाद उसको उस शहद में जिसमें हमने काली मिर्च ऐड की है हम उसमें उसको शामिल कर लेंगे और उसको फिर मिक्स करके रख लेना है। अब ये जो लिक्विड, ये जो महलूल एक तैयार हो गया है, इसको पेशेंट जो है वो हल्का सा उसकी ज़ुबान पर हम इसको चटाते हैं या जैसे ही पेशेंट इसको चाटेगा उसके गले में जो खराश है जिसकी वजह से उसको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है तो वो ख़त्म हो जाती है। और अगर इसको हर घंटे में एक बार छोटी चम्मच पर लगाकर उसको हल्का सा चाट लिया जाए तो हर घंटे में एक बार ऐसा करने से मुकम्मल तौर पर भी खांसी का खात्मा हो सकता है। शुक्रिया।